सुमी में बमबारी के बाद छात्र बंकर में गए। बिजली और खाने पीने का सामान न होने से लोगों को की बड़ी मुश्किलें। यूक्रेन के कीव शहर पर रूसी फौजें किसी समय भी बड़ा हमला कर सकती हैं। हवाई हमले की आशंका को देखते हुए लोगों से बंकरों में जाने को कहा जा रहा है। थोड़ी थोड़ी देर में खतरे का सायरन बज रहा है। कीव खार्किव के बाद अब निशाने पर चेरनिहिव पर रूसी मिसाइलों से लगातार हमले हो रहे हैं, जिसमें शहर की इमारतों को भारी नुकसान हो रहा है। यूक्रेन के खेरसोन शहर पर रूसी फौजों ने सबसे पहले हमला किया था। वहां से आए एक वीडियो में दिखता है कि रूसी काफिले को वहां के निहत्थे लोग रोक देते हैं। एक रूसी सैनिक बंदूक लेकर उतरता है, फिर भी लोग हिलते नहीं और वापस जाने के नारे लगाते हैं। खार्किव पर रूस ने फिर किया हमला। कहा जा रहा है कि निशाना लगाकर मिलिट्री यूनिट को तबाह किया गया है। कीव के पास बुचा में रूसी फौजों ने सिविलियंस पर हमला किया है। खबर है कि रूसी फोर्सेस ने सिविलियंस की एक कार पर अंधाधुंध फायरिंग की है। रूस यूक्रेन के अलग अलग शहरों पर लगातार मिसाइलों से हमला कर रहा है। चेरनिहिव में बमबारी की तस्वीर सामने आई है। रोमानिया के रास्ते यूक्रेन से भारतीयों को लेकर दिल्ली पहुंची स्पेशल फ्लाइट। केंद्रीय राज्य मंत्री सुभाष सरकार छात्रों से मिले। यूक्रेन में मेडिकल की पढ़ाई छोड़कर भारत लौट रहे छात्रों में जिन छात्रों की इंटर्नशिप अधूरी रह गई है, वो भारत में पूरी कर पाएंगे। शर्त सिर्फ ये होगी कि उन्हें परीक्षा पास करनी होगी। यूक्रेन से घर लौटी हिमाचल के हमीरपुर की छात्रा अंकिता। घर वालों ने सरकार को कहा शुक्रिया। पीएम फंड में दिए 32,000 रुपए। उत्तर प्रदेश में 7वें चरण के चुनाव के लिए आज थमेगा प्रचार। 3 सीटों पर शाम 4 बजे तो बाकी की 51 सीटों पर शाम 6 बजे थम जाएगा प्रचार। यूपी चुनाव के 7वें चरण में 9 जिलों की 54 विधानसभा सीटों पर सोमवार को होगा मतदान। 10 मार्च को आएंगे नतीजे। पीएम मोदी के वाराणसी दौरे का आज दूसरा दिन। खजूरी गांव में करेंगे जनसभा। समाजवादी पार्टी अध्यक्ष अखिलेश यादव की आज आजमगढ़, मिर्जापुर और जौनपुर में चुनावी रैलियां। पार्टी कार्यकर्ताओं से भी करेंगे चुनावी चर्चा। मणिपुर विधानसभा चुनाव के दूसरे चरण के तहत आज मतदान। कड़ी सुरक्षा के बीच 6 जिलों की 22 सीटों के लिए वोटिंग। मणिपुर के 12 मतदान केंद्रों पर आज दोबारा वोटिंग। 5 विधानसभा सीटों पर 28 फरवरी को हुआ था मतदान। 10 मार्च को आएंगे नतीजे। यूपी के भदोही में योगी आदित्यनाथ की रैली। अखिलेश यादव पर साधा निशाना। यूपी में बीजेपी की जीत का दावा किया। पेंशन की राशि समाजवादी पार्टी की सरकार ने रोक दिया था और हमारा प्रयास है अगले 5 साल के अंदर इस राशि को 12,000 से बढ़ाकर के 18,000 रुपये सालाना मिलनी चाहिए। यूपी के जौनपुर में गृह मंत्री अमित शाह का रोड शो। बीजेपी प्रत्याशी केपी सिंह के लिए मांगे वोट। चुनाव प्रचार के आखिरी दिन अखिलेश यादव ने वाराणसी में कल भैरव मंदिर में दर्शन किए। यूपी की मिर्जापुर सीट से कांग्रेस उम्मीदवार भगवान दत्त पाठक ने प्रचार से पहले मां विंध्यवासिनी के दर्शन किए। दर्शनों के बाद किया जीत का दावा। कहा बीजेपी समाजवादी पार्टी से ऊब चुके हैं लोग। पीएम मोदी अचानक वाराणसी के कैंट स्टेशन पहुंचे, जहां उन्होंने लोगों से मुलाकात की। पीएम मोदी से मिलने के लिए लोगों की जुटी भारी भीड़। एबीपी न्यूज आपको रखे आगे।